मैं हूं प्रसन्न, आप देख रहे हैं पीके इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल। आज देखिए जो कि 14 इंच LG अल्ट्रा स्लिम टीवी, इसका प्रॉब्लम क्या है, जो कि पिक्चर ओके साउंड नहीं आ रही है। इसका सॉल्व हम कैसे करेंगे, देखिए पिक्चर देखिए, इधर से देखिए पिक्चर देखिए, देखिए म्यूजिक देखिए, जो कि म्यूजिक देखिए पिक्चर आ रही है म्यूजिक, लेकिन साउंड नहीं आ रही है। इसका प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करेंगे, आज पूरी जानकारी इस वीडियो में देंगे दोस्तों, देखते रहे एंड। आज जो प्रॉब्लम है साउंड सक्शन प्रॉब्लम, जो साउंड नहीं आ रही है LG अल्ट्रा स्लिम 14 इंच टीवी, क्यों नहीं आ रही है? स्पीकर खराब है क्या, आइस खराब है कि क्या सप्लाई वोल्टेज प्रॉब्लम है, सब आज जानकारी देंगे। एंड तक देखते रहिए क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है, क्या समाधान करना चाहिए, सब इस वीडियो में जानकारी देंगे। एंड तक देखते रहे दोस्तों। पहले हम मापेंगे जो 110, देखिए 110 वोल्ट देखिए मैं माप रहा हूँ, ओके बराबर आ रही है। पावर सप्लाई 110 वोल्ट ओके आ रही है। फिर हम जो कि पिक्चर आ रही है तो वर्टिकल सेक्शन ओके। इधर से देखिए साउंड सेक्शन वोल्टेज देखिए, कैपेसिटर वोल्टेज साउंड सेक्शन वोल्टेज कहते देखिए 17 वोल्ट आ रही है, जो कि ओके है। और 5 वोल्ट देखिए रेगुलेटर सेक्शन देखिए, 5 वोल्ट रेगुलेटर सेक्शन देखिए, देखिए देखिए वो भी ओके है, जो कि 5 वोल्ट रेगुलेटर। 3.3 वोल्ट रेगुलेटर देखिए, जो कि ओके है, वो भी ओके है। 3 पॉइंट सेक्शन साउंड सेक्शन में जो स्पीकर आउटपुट सेक्शन देखिए, स्पीकर में मैं आपके देख रहा हूँ क्या कंटिन्यूटी आ रही है कि नहीं, पहले स्पीकर चेक करेंगे। दोस्तों देखिए स्पीकर कंटिन्यूटी आ रही है, स्पीकर ओके है, चेक हो गया स्पीकर कनेक्शन, स्पीकर ओके है। जो कि वोल्टेज 17 वोल्ट इन हो रहा है और स्पीकर ओके है, सब चेक कर दिया हूँ, फिर भी साउंड नहीं आ रहे है। देखिए इस मेन IC 1105 AN4 IC मेन IC है। और जो इधर से देखिए जो कि ऑडियो IC TDA 7297 SA स्मॉल IC, इधर से देखिए लगा रहता है। और वोल्टेज ओके है, साउंड नहीं आ रही है। इसका मतलब क्या है, मैं पहले ऑडियो IC को चेंज कर दिया हूँ, चेंज करने के बाद फिर भी साउंड नहीं आ रही है दोस्तों। और म्यूट, इधर से देखिए म्यूट ट्रांजिस्टर देखिए, म्यूट ट्रांजिस्टर को मैं ओपन करने के बाद भी साउंड नहीं आ रही है। क्या सॉल्यूशन करेंगे? क्रिटिकल फॉल्ट है दोस्तों, जो कि स्पीकर आउटपुट में वोल्टेज देखिए नहीं आ रही है, जो कि 7-8 वोल्ट आउटपुट होने चाहिए था। देखिए इनपुट देखिए हो रहा है, जो कि स्पीकर इनपुट वोल्ट देखिए 17 वोल्ट 57 इनपुट हो रहा है। आइस चेंज कर दिया हूँ, फिर भी साउंड नहीं आ रही है। स्पीकर ओके है, मैं और एक स्पीकर को लगाकर देखिए इधर से चेक कर रहा हूँ। और म्यूट ट्रांजिस्टर को ओपन करने के बाद भी साउंड नहीं आ रही है। इधर से देखिए म्यूट ट्रांजिस्टर, क्या प्रॉब्लम है देखिए दोस्तों, सब चेक कर दिया हूँ। ऑडियो ग्रिड, जो कि ग्रिड नहीं निकल रहा है। ऑडियो ग्रिड देखिए, इधर से देखिए मैं टच कर रहा हूँ, आवाज़ नहीं हो रहा है। क्या प्रॉब्लम है देखिए दोस्तों, एक जो
इस आईसी को ऑन करने के लिए एक वोल्टेज इनपुट हो रहा है। इस वोल्टेज इनपुट जो आईसी को नहीं होता, आईसी ऑन नहीं होगा, ऑडियो नहीं निकल रहा है। इस प्रॉब्लम दोस्तों, क्रिटिकल प्रॉब्लम, जो कि न्यू मैकेनिकल के लिए आसान होगा, इसीलिए मैं न्यू मैकेनिकल न्यू टेक्नीशियन के लिए इस वीडियो में बना रहा हूँ, जो कि इस प्रॉब्लम जब भी आएगा तो उसको रिपेयरिंग करने का आसान होगा, इसलिए मैं वीडियो बना रही हूँ। दोस्तों मेरे वीडियो एंड तक देखते रहिए, जो कि क्या प्रॉब्लम है, जो कि साउंड नहीं निकल रहा है, मैं सब पूरी जानकारी देंगे, देखिए। और मेरे वीडियो जो कि अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, जो कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँगी आपके लिए। दोस्तों देखिए, इधर से देखिए दोस्तों, 5 वोल्ट लाइन देखिए, इधर से देखिए 5 वोल्ट लाइन, देखिए इधर से 5 वोल्ट लाइन होकर आइस को इन हो रहा है। 5 वोल्ट लाइन देखिए, एक रजिस्टर देखिए 5 वोल्ट लाइन टू देखिए ऑडियो आईसी को इन होता है। देखिए इधर से देखिए, वीडियो को देखिए, इन हो रहा है। मैं देखिए प्रोब टच कर रहा हूँ। देखिए इस पिन में, इस ऑडियो आईसी पिन में करीब 2 या 3 वोल्ट होने चाहिए। देखिए मिली वोल्ट निकल रहा है, 2.2 मिली वोल्ट। इस पॉइंट में, आउटपुट पॉइंट में, रजिस्टर आउटपुट पॉइंट में 5 वोल्ट रजिस्टर होकर इन हो रहा है, लेकिन आउटपुट पॉइंट में देखिए क्या आ रही है, मिली वोल्ट आ रही है, -2.0 मिली वोल्ट। इधर से 2.3 वोल्ट या 3 वोल्ट होने चाहिए। इस रजिस्टर को पहले हम ओपन करेंगे, ओपन करके मापेंगे क्या रजिस्टर सही है, देखेंगे, फिर हम रजिस्टर को चेंज करेंगे या कुछ भी हम कोशिश करेंगे। देखिए पहले हम रजिस्टर को चेक करेंगे। दोस्तों देखिए, जो कि 5 वोल्ट लाइन पॉइंट में एक रजिस्टर ऑडियो 7 नंबर पिन को इन हो रहा है। इस रजिस्टर देखिए, इधर से इस रजिस्टर वैल्यू है 4.7 के वैल्यू इस रजिस्टर है। टीनी रजिस्टर जो कि कलर कोड मोबाइल से नहीं, कैमरा से नहीं दिखा रहता है। देखिए दोस्तों, इसको देखिए, रजिस्टर देखिए, रजिस्टर रोटरी बैंड में रजिस्टर मोड में रख रहा हूँ। देखिए मैं माप रहा हूँ। देखिए कोई कंटिन्यूटी शो नहीं हो रहा है। देखिए इधर से देखिए एक प्रूफ और एक प्रूफ, देखिए कोई देखिए कंटिन्यूटी नहीं शो हो रहा है। 7 नंबर पिन का इन हो रहा है, जो कि आईसी ऑन करने के लिए, जो कि आईसी ऑडियो आईसी को ऑन करने के लिए इस रजिस्टर लगा रहता है। देखिए कोई शो नहीं हो रहा है। इस रजिस्टर को मैं न्यू लगाकर देखेंगे क्या स्पीकर आउटपुट में वोल्टेज आ रही है कि नहीं। जब भी स्पीकर आउटपुट में वोल्टेज आएगा तो साउंड निकलेगा। स्पीकर आउटपुट में जो वोल्टेज नहीं निकलेगा तो साउंड नहीं, आवाज़ नहीं निकलेगा। दोस्तों ऑडियो ग्रिड देंगे। दोस्तों मैं 4.7 के रजिस्टर को लगाकर हम देखेंगे। दोस्तों मेरे पास 4.7 के रजिस्टर नहीं है, मैं देखिए 5.6 के रजिस्टर को इधर से लगा रहा हूँ। कलर कोड देखिए, देखिए ग्रीन, ब्लू, रेड लगाने के बाद देखिए मैं दे रहा हूँ, प्लग इन कर रहा हूँ। वोल्टेज मापेंगे पहले क्या आ रही है। देखिए वोल्टेज रेंज में रख रहा हूँ। देखिए 2 पॉइंट समथिंग वोल्ट आ रही है। स्पीकर में देखिए क्या आ रही है, देखिए 7.7 वोल्ट आ रही है। ओके हो गया दोस्तों देखिए साउंड आ गया, प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। दोस्तों
इस जो रजिस्टर फॉल्ट था जो कि 5.6 के रजिस्टर में लगा दिया दोस्तों, इसीलिए प्रॉब्लम था जो कि ऑडियो निकल नहीं रहा था दोस्तों। सॉल्व हो गया, इसी तरह प्रॉब्लम सॉल्व करना चाहिए। ओके, हो गया दोस्तों, रहता हूँ, धन्यवाद।